हेलो एवरीवन, मैं पायल सिंह। ये 3 किचन टिप्स आपको ज़रूर पता होना चाहिए। अगर प्याज काटने पर आंसू आता है तो हम प्याज को 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे तो आंसू बिल्कुल भी नहीं आएंगे। टिप्स नंबर 2, अगर नींबू से ज़्यादा रस निकालना है तो उसे 10 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव या गर्म पानी में डाल देंगे, रस ज़्यादा निकलेगा। टिप नंबर 3, प्याज को फ्राई करते टाइम अगर थोड़ा सा नमक डाल दें तो प्याज बहुत जल्दी गोल्डन हो जाता है। आपको कौन सी टिप बेस्ट लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।